क्या आपने महज 5 इंच का उल्लू देखा है और क्या होगा अगर इंसान भी उल्लू पक्षी की तरह अपनी गर्दन 270 डिग्री एंगल में घुमाए? तो चलिए जानते हैं ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। नमस्कार। नंबर 5 दोस्तों, क्या आप जानते हैं उल्लू का चपटा चेहरा उनके शिकार की धीमी से धीमी आवाज़ सुनने में बहुत मददगार होता है। नंबर 4 एज़टेक और माया सभ्यता के लोग उल्लू पक्षियों को पसंद नहीं करते थे क्योंकि उनका मानना था कि बड़ी और चौड़ी आंख वाले पक्षी मृत्यु और विनाश का सिंबल होते हैं। नंबर 3 यूनाइटेड किंगडम में रहने वाले लोग उल्लू पाल सकते हैं, लेकिन संयुक्त राज्य अमेरिका में उल्लू पालना गैर कानूनी है। नंबर 2 अगर कोई इंसान अपनी गर्दन को 270 डिग्री एंगल में पूरा घुमाता है तो उसकी गर्दन में चोट या खून का बहाव रुक सकता है, जिससे उनकी मृत्यु हो सकती है। नंबर 1 दुनिया का सबसे छोटा उल्लू ईल्फ आउल है जो लगभग 5 इंच लंबा होता है और दुनिया का सबसे बड़ा आउल ग्रेट